दिस विंटर यू कैन प्रोटेक्ट योर सेल्फ फ्रॉम कोल्ड, कफ एंड स्नीजिंग। कैसे? जस्ट बाय डूइंग अ सिंपल कोबरा आसन। क्योंकि जो कोबरा आसन है वो आपकी थाइमस ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है और उसकी वजह से आपकी बॉडी में जो इम्यून सेल्स बनाने वाले सेल्स हैं, टी सेल्स, उनकी प्रोडक्शन इंक्रीज होती है। साथ ही साथ ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को सपोर्ट करता है, जिससे आपका जो माइक्रोबायोम है वो बैलेंस में रहता है। और अगर आपको ये इंफॉर्मेशन अभी तक पता नहीं थी, सो शेयर विद योर फ्रेंड्स बेबी। स्टे ट्यून्ड।